दोस्तों दोस्तों ये मेरे पास मैस्ट्रो एस स्कूटी आई हुई है। इसमें जो है एक प्रॉब्लम आ रही है। जब भी हम इसमें सेल्फ देते हैं ये आप सुन सकते हो, इसमें जो एक अजीब किस्म की एक आवाज़ आती है। तो जो इसमें बेंडेक्स होता है वो 2 महीने पहले चेंज कर दिया गया था, लेकिन उसके बाद भी जो प्रॉब्लम है वो वैसी की वैसी ही है। ये आप इसका बेंडेक्स देख सकते हो, लेकिन असल में इसकी जो प्रॉब्लम है वो कहाँ से आ रही है वो भी हम आपको दिखाएंगे। तो जहाँ पे हमारा बेंडेक्स फिट होता है वो यहाँ पे एक साइड से यहाँ से कट गया था, जिसकी वजह से हमारा जो बैंडेक्स है वो अच्छी तरह से फिट नहीं हो रहा था। तो इसी वजह से इसमें जो है एक प्रॉब्लम आ रही थी। अब हम इसमें वेल्डिंग नहीं चढ़ाएंगे, उसके बाद नया बैंडेक्स लगाएंगे।